हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल घर घर की कहानी विद कंचन। और आप सभी लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे अभी भी आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, मौसम बदल रहा है और बच्चे बड़े सभी बीमार इस टाइम होते हैं, कभी सर्दी कभी गर्मी। तो ये मार्च और फरवरी का महीना तो बहुत ही कठिन होता है मौसम चेंज होने की वजह से। और कभी कभी तो गर्मी लगता है, कभी कभी सर्दी लगता है। तो क्या किया जाए, बच्चे बीमार हो रहे हैं, खांसी उनकी ठीक नहीं हो रही है। तो इसी के वजह से मैं आप लोगों के लिए आज बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट लेकर आई हूँ। ना ये टैबलेट है, ना ही काढ़ा है, ना कोई मेडिसिन है भारी भरकम। तो क्या दिया जाए कि बच्चों की खांसी सही हो जाए। और मेन बात है कि पुरानी से पुरानी खांसी आपकी इससे सही हो सकती है। और बच्चों के सीने पे बलगम जम जाता है, कफ बन जाता है, बड़ों को भी कफ बन जाता है, कभी कभी तो हमारी आवाज़ भी नहीं निकलती। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को ये मेडिसिन सही करेगा। मेडिसिन क्या बोले, ये एक प्रकार की चटनी है और इसमें ज़्यादा कुछ मिलाया भी नहीं गया है। तो चलिए दिखाते हैं ये क्या है। तो फ्रेंड्स, वसावले एक अर्ध ठोस हर्बल फार्मूला है। ये अस्थमा, ब्राइकोटिस और पुरानी खांसी जैसे श्वसन स्थितियों से राहत देता है। ये सांस की बीमारी में सहायक है, उत्कृष्ट कफ निस्कारक है क्योंकि यह चिपचिपे कफ को घोल देता है और आसानी से बाहर निकालने में सहायता करता है। यह फेफड़ों से सूजन को कम करने में मदद करता है और जिससे अस्थमा के दौरे से राहत मिलती है। फ्रेंड्स, ये वसावले वात संतुलन गुण भी रखते हैं। गुण मिलकर शुष्कता को दूर करने और श्वसन पथ पर बलगम को बाहर निकालने में मदद करते हैं। यह क्रिया ब्राइकोटिस, क्रॉनिक और ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, सीपीओडी और एलर्जिक राइटिस में सहायता प्रदान करती है। इससे आप 2 से 5 ग्राम वसावले चिकित्सक के अनुसार ले सकते हैं। इसमें शहद और गर्म पानी या दूध के साथ ले सकते हैं। इसे दिन में 1 या 2 बार ले सकते हैं। हल्का खाना खाने के बाद ले सकते हैं इसको। और इसमें अडुसा, घी, पिपली, शहद मिलाया गया है फ्रेंड्स। और इसको लेने के पहले ज़रूर से आप एक बार डॉक्टर की सलाह लें। वसावले बहुत ही अच्छा टेस्ट का होता है और इसकी रंगत आप देख सकते हैं किस तरीके की है और खाने में तो बहुत ही लाजवाब है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपने देखा ये कितना अच्छा वसावले है। ये अलग भी ब्रांड में आते हैं, पतंजलि में, वैद्यनाथ में, हर आयुर्वेदिक स्टोर पे आपको मिल जाएगा वसावले। इसे मुझे डॉक्टर ने दिया था और मुझे बहुत ही लाभ मिला, बहुत ही अच्छा लगा मुझे और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी है इसका। आप इसे ज़रूर से अपने घर में रखें और जब भी आपके बच्चे या आपको कभी भी रात में खांसी आए तो सिरप को करिए बाय बाय और इसको चाटिए। बस आधा चम्मच चाट सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको ज़्यादा खांसी आ रही है तो गर्म पानी का ही प्रयोग करें। चॉकलेट, मीठी चीज़ों से थोड़ा कम खाएं और आइसक्रीम वगैरह ना ले, ठंडी चीज़ें ना ले। जब ज़्यादा हो सके तो केला से तो बहुत ही परहेज करें जब भी आपको खांसी आए। तो इन सब बातों का ध्यान रखें और अपने कफ को दूर करें। इससे ज़्यादा से ज़्यादा जिसको कफ हो जाती है, आवाज़ तक नहीं निकलती, तो वो सभी चीज़ों को ये दूर करता है फ्रेंड्स। और बहुत ही अच्छा है वसावले है और इसका स्वाद तो एकदम से लाजवाब है। बच्चे भी चट से खा जाएंगे इसको, उन्हें मन करेगा कि और खाएं। तो आप भी अपने घर में ज़रूर से रखिए खांसी, सर्दी, जुकाम के लिए। तो बाय बाय फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक का बटन ज़रूर से दबाएं।